आप दुनिया दुनिया वालों को और इनको क्या शिक्षा देना चाहते हैं? आखिर में वो अपने में ही तुम्हें मिला लेगा, ये है आखिर। ठीक है, आखिरी जीवन में पहले आप पैदा हुए कहाँ से, या कोई पता नहीं, कोई पता नहीं था कि कहाँ से पैदा हुए। हाँ जी। आदमी बने, मनुष्य बने, उसके बाद मरे, फिर मिल गए। हाँ जी। पता नहीं अव्यक्त। ठीक है। जो बोला नहीं जा सकता, ठीक है, जिसके बारे में कहा नहीं जा सकता, वो परमात्मा, ठीक है, वो मेरा, वो ठीक है, मैं उसका हूँ बस। ठीक है। Beautiful, refreshing, rejuvenating. Ah. Oh, Ma Ganga, Jai Ma Ganga, Jai Ma Ganga, Jai Ma Ganga, Jai Ma Ganga. So there might be a few questions at the end about the partition of Punjab and rehabilitation packages, or ho sakta ek question is pe bhi aa jayega ki in which year did Punjab, hai na, ye Punjabi Subha movement thi, hai na? Does anyone know which year Punjab became a separate state from Haryana in Himachal? 1961. Theek hai, 1961. Yeah, I think so. 1966 is the right answer. Yeah. 1966, na, this, there were two leaders, Master Tara Singh and Sant Fateh Singh. Growing up in a Christian family and at a young age being very much inspired by Jesus' teachings and his lifestyle, as I grew older, I was quite disappointed because I found that the church hierarchy and the people around me, they weren't really living the lifestyle which I expected of them. At one point, I was trying to run away from the world. You know, I just wanted to escape into a cremation ground or into a cave. So then I went and I located Shobhanath Ji. And he was sitting in his garden. And he seemed very, very peaceful and he seemed very, very wise. And immediately, I had a connection with him. It was like, you know, he was a sort of grandfather figure who I'd always wanted, who gave me teachings, but he never imposed any sort of discipline on me. He never told me what I should do, when I should wake up in the morning, or any, you know, specific routine which I had to follow. Applying Tantra into the everyday world, I think, has been quite a challenge for me. Track pants are dry. Can I take them along as well? Yes. I should have 2 track pants. They're almost dry. You should have 3-4 track pants. No, it's okay. No, take more. It's more important to be clean from the inside than from the outside. I hate when people are dirty from outside. I really hate them.
I'm trying to search for something which is eternal, which brings lasting peace. That's what's the beauty of this ancient Indian tradition, is that you go about finding whatever it is in your own way. And some of the temporary pleasures of the world, you have to give them up in order to find something everlasting. पहले का महात्मा आदमी है, मैं ड्यूटी करता हूँ और मैं नई दिल्ली स्टेशन पर रहता हूँ और नई दिल्ली की स्टेशन की गाड़ियाँ भी लड़ जल्दी पुरानी दिल्ली नई दिल्ली क्या है ये, हमें ऐसा कुछ पता नहीं लगता महात्मा लोगों का, हम करें तो करें क्या। सेठ लेके ज्यादा जंतर मत बनना, घर के लड़के बदमाशी मत कर। ये क्या है ना, ये नई दिल्ली है और ये रेलवे स्टेशन है, महात्मा लोग हैं बहुत दिन से इंतजार करते हैं और हमें यहाँ गाड़ी सवारी कई कई घंटा लेट मिलती है, हमारे देश का रेल मंत्री क्या कर रहा है। अब बहुत से लोग वहाँ जाते हैं जादू सीखने के लिए, जादू है ही नहीं, माई के अंग का क्या जादू है, और जिसने जादू सीखा वो तो फिर हमारे जैसे भी, फिर भी हम तो निर्मल ही बोलेंगे, छोटी हालत है उनकी तो हमसे भी ज्यादा तरक्की। माई के विषय में कुछ नहीं बोल सकते, देंगे आगे ऐसे ऐसे काम देंगे जिनका कोई जवाब नहीं, गाड़ी में गर्म हो गए तो सिगरेट गर्म हो जाएंगे, समस्या क्या पता गाड़ी की टांग ऊपर को करते, माई का कोई विश्वास होता है, आप बताओ, आप तो संसारी अपनी टांग उठा के चिजेदा बोल रहे, बोले ये है माई है, माई है। जब आप बाबा का विश्वास नहीं माई, तो माई का विश्वास क्या कर सकते। बाबा जी आप हरिनाथ जी के चेले हो, गुरु जी का संग तो हमारे 2 महीने से हुआ करीब। अच्छा, सिर्फ 2 महीने। हाँ, कैसे गाड़ी गाड़ी है। सफर में इसका मत करना, आप अब तो कर लिया लेकिन अब मत करना, आपको अपना काम करना है तो वहाँ जाके अपने कुछ भी करते रहो, कि इसमें नहीं, सबको देखना पड़ता है। ओवड़ पीरों का तो ऐसे ही होता है कि ओवड़ जैसी बातें चलती हैं, अब उसमें ये थोड़ा देखा जाता है ग्रस्त बैठा क्या बैठा, वो तो उजेंट वाली बात चलती है, तो ये मत करना, आप कहेंगे बहुत, कहेंगे तो बहुत। हाँ बस, इस टाइम पे उनकी उम्र कितनी हो गई होगी? इसमें करीबन है 90 से तो ऊपर है। 90 से ऊपर। चलो चावल लगा देना, एक थाली चावल हो गया, और मेरा तो भाई रोटी ले लेना, एक क्वार्टर भी लिख लेना होगा इंग्लिश में। लंच के लिए भी ब्रेड कटलेट्स मिल सकता है या नहीं? मिलेगा। हमारे को एक ब्रेड कटलेट्स ला देना। जब यहीं
तालिबान की जो रोगे तो तालिबान ही बन के रहना पड़ेगा। कुछ कुछ समय में कुछ कुछ लोग ऐसी बातें बोल जाते हैं जो उनकी ना तो कोई सिर है ना पैर है ना कोई कर्म भोग भोगना ही पड़े। कर्म क्या है? ये ऐसा खेल है और ये ऐसा जाल है कि इससे निकलना अच्छा। अब बैठो आराम करो। बैकग्राउंड माई चना, ये हमारे बिहार का चना है, ये हमारे बिहार का चना है और हम बहुत कीमत से मिल रहा है और एक मुठी चना हम खा लेते हैं। रेडी फॉर ड्यूटी बेलमेंट शूटिंग आगे चले जाओ। नहीं हेरन नहीं नहीं ये हमारे बिहार का चना है आपको पैसा दे बट इट नो टच मीन हमारा बिहार का चना है और आप बहन चंद हाथ मिला था बिहार काम नहीं कर रहे ये हमारे बिहार का ये हमारे बिहार का धनिया ये माय डियर धनिया अमेरिका रेंज बर्ड माय डियर धनिया बिहारी ये माय इंग्लिश में टमाटर क्या बोले टमाटो दे सकते हैं बिहारी गाड़ी क्यों दिया बहन चोद मैं तुमको किसको तुम दिया पकड़िए जैसे गाड़ी दे रहा था कि आपको नहीं बोला भैया बेटा आपको नहीं बोला तब नहीं बोले तो हम इसी अरे बच्चे अरे बाबू ऐसा कुछ अरे मेरे बूढ़ा हो गए हैं बुजुर्ग आप हो गए हैं बुद्धि काम नहीं करने दे इतना जूझी में ताकत है आपको पहले गाड़ी दीजिएगा हमें मार देगा मार देगा काल हम मार देंगे गलत कीजिएगा खुद मरिएगा हम थोड़ी मारेंगे गलत कीजिएगा खुद मरेगा तो बूढ़ा हो गया हम वो झाड़ पर क्या बोल रहे हो छोड़ो बाबू जी क्या बच्चा बेवकूफ है क्या कर लेगा अरे साला समझा मेरे लिए हम बिहारी लोग हमारे घर की गाली भी मीठा होता कम से कम देश की तो बदनामी हो रही है ये ले जाके दुनिया में दिखाएंगे बदनामी किसकी हो रही है बाजू में आपको बेटे चरे मिला बाप बेटे नहीं नहीं हम तो आपको दादा ही मान हमारे बिहार का ये आलू भांजा है रेल मंत्री का खाना आता है घर से तो है ही नहीं ये लोग सब रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उठपटांग सब कर रहे हैं करना था उनको मजा लेना और साधु की बदनामी हो रही है ऊपर से सारे मणियों की बदनामी हो जाएंगी सारे अखाड़े की हम तो तुम्हारे घर का कुत्ता रेल से उतार दो नहीं और सारे अखाड़े की बदनामी हो जाएंगी सारे मंडलेश्वर की बदनामी नहीं हो जाएगी बेटे क्या कर रहे हो फिर खाना रेडी फॉर का दो किसी को दे हम खाना नहीं खाएंगे नहीं खाना खाएंगे सारे मणियों की बदनामी हो जाएगी फलाने मणि के महंता ने ऐसा बोल दिया अब बताओ अब क्या होगा उसको दे दो वो दे दो तो वो गरीब बच्चे वहाँ पे एंड में दे देते दे हो जाते ठीक है चलो छोड़ो बात को ना ये थोड़ा वो रास्ता दो चलो थोड़ी सीट के दाद में ऐसा लगा दे नहीं नहीं ये गलत है ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं गलत कर रहे हैं ना रिकॉर्डिंग बंद कर देते हैं फिर अभी रिकॉर्डिंग बंद आप लोग ये सब इनको पी पिला के सारा वो उठपटांग काम करते हो बाजी आप चीज नहीं पिलाया उन लोगों का कोई कसूर नहीं ये सब सामाजिकता बिल्कुल एकदम सब लोग गलत बात है ना ये सब आई थिंक इफ वी जस्ट प्रिटेंड टू गो टू स्लीप इट विल हेल्प जस्ट हाइड द कैमरा नाउ जस्ट पुट इट अवे बाबा जी इज फ्रॉम द अघोरी ट्रेडिशन व्हिच वाज प्रोमिनेंट इन इंडिया बिफोर बट नाउ सीम्स टू बी मार्जिनलाइज्ड एंड इवन दो People in India worship some tantric gods like Shiva or Kali or Bhaironath with alcohol and other intoxicants. It seems like society is becoming less tolerant of the aghori behavior.
which is to some degree antisocial and breaking all the norms of society. So at one time, even if these Aghori Babas used to swear at people or give them impure substances like spitting in their hands or even giving them urine or feces, they accepted it as being something holy because these Babas were supposed to be able to transform impure substances into pure substances. The modern India, because of globalization and they're trying to fit into this Western model, Tantricism is no longer so accepted and it's no longer part of Indian culture in the way it used to be. Now it's more limited to parts of Bengal and Assam. There may be Tantric practitioners in places like Punjab or Uttar Pradesh, but I think they have to keep it very hidden.